Good afternoon, everyone. This is Dr.Vidyasagar Panchal, Assistant Professor, Department of Kayachikitsa, Sri Rajarajeshwari Ayurveda Medical College, Ahmedabad, that is in Karnataka, Bidar district. Today, as it is first class, we will deal with the introduction to Kayachikitsa and Agni Vichar. Before that, to begin with the session, let's start with the prayer. Ragadi rogan satatanu shaktan asheshakkaya prasratan asheshan autsukya mohan ratitan jagana yopuro vaidyaya namostu tasmai ajnana timirandasya jnananjana shalakaya chakshur unmilitam yena tasmai shri guruve namah. I bow to the lotus feet of my sadguru and also at the lotus feet of my guru Vaidya Ananta Dharmadikari sir and also Vaidya Abhijit Saraf sir. This is the Guru Parampara, Sadashiva Samarambhat, Shankaracharya Vardhanat, Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. I bow to the great Guru Parampara and we'll start the session. First of all, as it is my first class, I'll just introduce what is Kayachikitsa. And the session is mainly based only concentrated towards the UG students. I hope this is a great opportunity given by the NirogStreet. Let's start with the introduction to Kayachikitsa. As we all know, Kayachikitsa, it's a very, very important branch among the Ashtanga Ayurvedas. You all know that in Ashtangradaya Sutrasthana, he explains 8 branches. They are Kaya, Bala, Graha, Urdhvanga, Shalya, Damstra, Jara and Vrishan. Among them, if you just see, the first and foremost branch it is explained is Kayachikitsa. The Kayachikitsa, there are broad meanings. Among the broad meanings, the first meaning which come across in our mind when we speak about the Kayachikitsa is Kaya means the Sharira. Sharira. Kaya, there are so many synonyms they have explained. First of all, this Kaya, the word Kaya is made up of the Dhatu, which is Chinchayane. The meaning of Chinchayane is, it's a Dhatu explained in Sanskrit grammar, jiska satat chayan hota, usko hum sharir kehte hain. Chiyate annadibihi iti kayaha. Kaya is the one which gets poshana by annadi. We take anna, which again does the poshana of our sharira. Jo anna se banta hai, use hum kaya kehte hai. Anna hi sharir mein jaakar, dosh dhatu malon ke roop mein parinit ho jata hai. Aur wahi anna sharir ka poshan bhi karta hai. To, ye sharir poshan karne wala anna se kaya banta hai. काय का और एक मतलब सुश्रुत सूत्र स्थान 15वें अध्याय में हम देखते हैं शरीर और काय जो दोष धातु और मलों का मूल है. जो श्लोक तो सबको पता है दोष धातु मला मूलम ही शरीरम. द रेफरेंस इज फ्रॉम सुश्रुत सूत्र स्थान 15 चैप्टर. इन दैट डल्लना एक्सप्लेन्स द कमेंट्स ओवर द दोष धातु मला मूलम ही शरीरम. ही सेज यथा वृक्षाधीनाम संभवस्ति प्रलयादिशु मूलम प्रदानम. जैसे वृक्षों के संभव स्थिति और प्रलय के लिए मूल ही प्रदान है. अगर मूल है तो ही वृक्षों का संभव है, स्थिति है और प्रलय भी है. अगर मूल नहीं है तो वृक्ष टिक नहीं सकते. वैसे ही शरीर, अगर उसको शरीर पर रहना है तो उसमें दोष धातु और मलों का रहना अत्यधिक है. जैसे यथा शरीर से वातादय, ऐसे डल्लनाचार्य जी ने उस पर कमेंट किया है. और एक मीनिंग काय का क्या हो सकता है? काय का और एक मीनिंग है शब्द. वो पंडित हरिदास शास्त्री जी जो प्रसिद्ध टीकाकार है चरक संस्करण के, वो लिखते हैं इस काय का और एक अर्थ शब्द होता है. उन्होंने कैसे एक्सप्लेन किया है, जैसे हृदय है हमारे शरीर में, हृदय में मन और आत्मा जहाँ जिसका स्थान है, वो हृदय हमेशा हमेशा चलता रहता है, संकोच और विकास करता रहता है. और उसमें एक ध्वनि
उत्पन्न होता रहता है हमेशा, वो धक धक जैसे जो जो ध्वनि रहता है वो ध्वनि से शरीर में हृदय का काम चलता रहता है। जो मतलब जो ध्वनि है वो जीवन का एक प्रमाण होता है। अगर शरीर में वो ध्वनि नहीं है तो वो जीवन का प्रमाण नहीं हो सकता। तो एक और मीनिंग यहाँ पे हमें मिलता है पंडित हरिदास शास्त्री जी के कमेंट्री से कि शायद काय का और एक मतलब शब्द भी होता है, तो ये भी एक्सेप्टेबल है। दूसरा एक रेफरेंस हमें मिलता है काय के बारे में, काय का मतलब शरीर और मन दोनों मीनिंग होते हैं। काय का मतलब शरीर और मन, उसका हमें संदर्भ मिलता है सुश्रुत शारीर स्थान फोर्थ चैप्टर में, जहाँ पर उन्होंने बहुत सारे कायों को काय के बारे में एक्सप्लेन किया है। वहाँ पर वो सुश्रुत शारीर स्थान में सात्विक काय, राजसिक काय, तामसिक काय करके बहुत सारे कायों के बारे में एक्सप्लेनेशन हमें मिलता है। तो वहाँ पर काय चित्त प्रकृति ही विच रेफर्स टू बोथ शरीर एंड मनस। अभी हम तीन अलग अलग मीनिंग काय के देखे हैं। और एक मीनिंग काय का क्या होता है जो हम सबका अभी हम फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर थर्ड ईयर के सारे और फाइनल ईयर तक हम देखते हैं वही मीनिंग पढ़ाया जाता है जो है अग्नि है। काय का मतलब अग्नि होता है। तो ये मतलब सभी एक्सेप्टेबल मीनिंग है काय का। तो वहाँ पर चक्रपाणि जी का कमेंट्री है कायस्य अंतराग्नि है, काय मतलब अंतराग्नि है। और चिकित्सा कालिका में और एक कमेंट्री मिलता है वहाँ पर काय शब्देन अग्निरभिप्रेत, मतलब काय शब्द से अग्नि का ही अभिप्राय लेना चाहिए। और शिवदास चंद्र जी का एक प्रसिद्ध कमेंट्री है उसमें भी उन्होंने यही लिखा है जाटरः प्राणिनाम अग्नि ही काय इत्यभिधीयते, मतलब जाटर में जो अग्नि है उसको ही हम काय शब्द देते हैं। तो आचार्य भोज जो है उनका भी यही मीनिंग है, उन्होंने भी काय का मतलब जाटराग्नि से ही लिया है। तो इतने सारे रेफरेंसेस काय के बारे में हमें मिलते हैं। एक शब्द जो काय बोल के है उसका इतने सारे मीनिंग हो सकते हैं। हेंस अभी हम जो देखें अग्नि के बारे में, अग्नि शरीरस्थ अग्नि जो है उसके बारे में अब हम देखेंगे। जो हम विविध अशित पीत लीढ़ और खादित जो चार प्रकार के भोजन भक्ष्य जो होते हैं वो हम जो लेते हैं वो पाचन होने के बाद आम पक्वाशय में जहाँ पे उनका पाचन होता है उसके बाद वो पाचन जिससे होता है वो अग्नि से होता है, उसके बाद शरीर का पोषण होता है। इसका रेफरेंस हमें मिलता है चरक चिकित्सा स्थान ग्रहणी अध्याय में, यदन्नम देहधात्व ओजो बलवर्णादि पोषकम तत्र अग्निर्हेतुर न ही अपक्वाद रसादयः। तो अग्नि के पाचन के बिना मतलब या सम्यक पाचन के बिना जो प्रोडक्ट बनता है वो धातुओं का प्रोडक्शन में प्रोडक्शन करने लायक नहीं होता। न ही अपक्वाद रसादयः ऐसे कहा है, अपक्व रस से धातुओं की उत्पत्ति नहीं होती है। तो हम आहार को देखते हैं उसके बाद आहार पर जाठराग्नि का और भूताग्नियों का व्यापार होता है, उसके बाद आहार का जो पाचन हो जाता है, जो आहार के सार भाग अंश होते हैं उनसे उन पर जब धात्वाग्नियों का एक्शन होता है तब जाके धातुओं की उत्पत्ति होता है। जो ये अग्नि जो है वो 13 टाइप का होता है, 13 टाइप्स ऑफ अग्नि आर एक्सप्लेन्ड इन शास्त्र। दे आर फर्स्ट वन इज जाठराग्नि, आफ्टर दैट 7 टाइप्स ऑफ धात्वाग्निज हैव बीन एक्सप्लेन्ड। अमंग दैट 7 टाइप्स ऑफ धात्वाग्निज आर रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि एंड मज्जा एंड शुक्र। सो रस धात्वाग्नि, रक्त धात्वाग्नि, मांस धात्वाग्नि, लाइक दैट देर आर 7 टाइप्स ऑफ धात्वाग्निज हैव बीन एक्सप्लेन्ड। आफ्टर दैट पंच महाभूताग्निज हैव बीन एक्सप्लेन्ड। पंच महाभूताग्निज आर भूम्याग्नि, वायुवाग्नि, आप एंड आकाश, जल, ऑल दीज थिंग्स। So, पंच महाभूता अग्निज हैव बीन एक्सप्लेन्ड। सो इफ वी कैलकुलेट देर आर 13 टाइप्स ऑफ अग्निज हैव बीन एक्सप्लेन्ड, त्रयोदश अग्निज। सो ऐसे जाठराग्नि का महत्व होता है। जाठराग्नि का महत्व को देखते ही सुश्रुत जी ने सूत्रस्थान 15वें चैप्टर में जाठराग्नि को ईश्वर की भी संज्ञा दी है। सो अग्नि इज कॉल्ड एज ईश्वर बाई आचार्य सुश्रुत। और अग्नि और पाचक पित्त
क्या दोनों सेम हैं? एक क्वेश्चन अराइज होता है, अग्नि और पाचक पित्त क्या दोनों सेम हैं? तो अगर अग्नि और पाचक पित्त सेम है तो पित्त और अग्नि के अंतर क्या है, तो ये भी क्वेश्चन अराइज होता है। तो इसको सॉल्व करने के लिए अब हम जाएंगे अष्टांग हृदय के सूत्र स्थान के 12वें अध्याय दैट इज दोष भेदीय अध्याय में जाएंगे। तो वहाँ पर पाचक पित्त का श्लोक हम सब देखे हैं। तो क्या है, पक्वामाशय मध्यगम पंचभूतात्मकत्वे अपि यत् तेजस गुणोदयात् त्यक्त द्रवत्वम पाकादिकर्मणाम अनल शब्दितम पचति अन्नम विभजते सारकिट्टम पृथक तथा तत्रास्थमेव पित्तानां शेषाणाम अपि अनुग्रहम करोति बलदानेन पाचनम नाम तत्स्मृतम। तो ये जो पाचक पित्त है वो पक्वाशय और आमाशय के मध्य में स्थित है, हुआ फिर भी पंचभूतात्मकत्वे अपि यत् तेजस गुणोदयात् देयर इज तेज महाभूत प्रधानता। अरुण दत्ता मेंशन्स इन टीका दैट यत् तेजस गुणोदयात्, उसका टीका है आग्नेय गुण उत्कर्षात्। तो तेज गुण दैट इज अग्नि महाभूत इज डोमिनेंट हियर। क्षपित सोम गुणत्वेन विच मीन्स सोम गुण इज लेस। व्हेन वी सी द लक्षणस ऑफ पित्त, सरगुण इज द मेन क्वालिटी ऑफ पित्त। सरगुण का पाचक पित्त में अभाव रहता है। तो सरगुण पाचक पित्त इज नॉट डोमिनेंट ऑफ सरगुण। क्षपित सोम गुणत्वेन दे हैव एक्सप्लेन। एंड त्यक्त द्रवत्वम संजात काठिन्यम, इट इज एक्सप्लेन बाय अरुण दत्ता अगेन। ही सेज त्यक्त द्रवत्व का मतलब क्या है, संजात काठिन्यम, कठिनता के साथ। तो पित्त, दिस इज अबाउट द पाचक पित्त। वाट डज इट डू, पचति अन्नम विभजते सारकिट्टम पृथक्तता तत्रास्थमेव पित्तानां शोणितानां शेषाणाम अपि अनुग्रहम। तो ये पित्त पक्व और आमाशय के मध्य में रहकर आहार का पाचन सम्यक तरीके से करता है, उसके साथ साथ अन्न को पाचत अन्न का पाचन करता है और सार और किट का विभाजन करता है और बाकी के पित्तों को ये बल भी प्रदान करता है। ये पाचक पित्त की मेन क्वालिटी है। यहाँ पर अष्टांग हृदय में ये जो दोषाधिभेदी अध्याय हम देख रहे हैं, यहाँ पर इस पित्त को ही अग्नि का नाम दिया है। तो ये पाचक पित्त को ही अग्नि कहा गया है। तो यहाँ पर एक डाउट अराइज होता है, क्यों, क्या अग्नि और पाचक पित्त दोनों सेम हैं? तो अग्नि और पाचक पित्त दोनों सेम है क्या? तो इसका समाधान के लिए हम जाएंगे चरक सूत्र स्थान 12वें अध्याय वात कलाकली अध्याय में। तो वहाँ पर जो वात कलाकली अध्याय है वो मेनली ऋषि परिषद है। वहाँ पर बहुत सारे ऋषियों ने अपना अपना मंतव्य प्रकट कर रहे हैं। तो वहाँ पर महर्षि मरीचि ने कहा है, महर्षि मरीचि का कथन है, अग्निरेव शरीरे पित्तांतर्गते कुपिता कुपिताः शुभा शुभानि करोति। तो अग्नि अग्निरेव शरीरे पित्तांतर्गतः कुपिता कुपितः शुभा शुभानि करोति। दिस रेफरेंस इज फ्रॉम चरक सूत्रस्थान 12 चैप्टर वातकलाकली अध्याय। वहाँ पर अग्नि ही पित्त के अंतर्गत होकर शुभ और अशुभ कर्मों को करता है। तो शुभ कर्म क्या है और अशुभ कर्म क्या है? शुभ कर्म मतलब है प्राकृत अवस्था में जब ये पित्त रहता है वो शुभ कर्म करता है, जैसे कि मात्रावत आहार का सम्यक पाचन करना, तो ये शुभ कर्म है। अशुभ कर्म क्या है, जब विकृत हो जाता है ये पित्त तब अशुभ कर्म भी करता है, तब पाचन नहीं करना, कभी करना कभी नहीं करना। तो ये सब लक्षण ये पित्त जब शुभ और अशुभ कर्म जब करने लगता है। तो ये मरीचि महर्षि का कथन है, अग्निरेव शरीरे पित्तांतर्गतः कुपिता कुपिताः शुभा शुभा कर्माणि करोति। तो सभी आचार्य लगभग चरक सुश्रुत और वाग्भट यही मानते हैं कि पित्त आश्रय है अग्नि का। तो इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि पित्त और अग्नि दोनों सेम नहीं हैं, लेकिन अग्नि पित्त के आश्रित है। अगर पित्त नॉर्मल है तो वो अग्नि को भी मेंटेन करेगा, और पित्त जब प्रकुपित होता है तो अग्नि का भी विकृति हो जाती है। तो ये अग्नि का इम्पोर्टेंस इतना क्यों है और क्या क्या इम्पोर्टेंस है अग्नि का, ये देखने के लिए हम जाएंगे चरक चिकित्सा स्थान गृहिणी अध्याय में।
तो वहाँ पर एक प्रसिद्ध श्लोका है, आप सब सुने ही होंगे, आयुर्वर्णो बलम स्वास्थ्यम उत्साह उपचय प्रभा ओजस तेजो अग्नयः प्राणश्च उक्ता देह अग्नि हेतु कहा। दैट इज आयु वर्ण बल और स्वास्थ्य ये सब अग्नि के आश्रित है। प्रभा भी, अगर शरीर का वर्ण है तो वो अग्नि के आश्रित ही है। हम बाहर से जितने भी क्रियाएं करें लेकिन उससे वर्णों में निखार नहीं आएगा जब तक अग्नि की चिकित्सा नहीं करेंगे, अग्नि ठीक नहीं रहेगा। तो ओज तेज अग्नयः, अग्नयः ये बहुवचन है। यहाँ पर बहुवचन में अग्नि कितने प्रकार के हैं, हम पहले जो देखें 13 प्रकार के अग्नि हैं, भूताग्नि धातुअग्नि और जठराग्नि। ये 13 अग्नि ओज तेज और प्राण ये सब जठराग्नि को बलकारक बल देते हैं, ये जठराग्नि के बलकारक हेतु है। तो अग्नि का इम्पोर्टेंस इस सूत्र में हम देखते हैं। आगे चरक जी कहते हैं, चरक चिकित्सा स्थान 15 में गृहणी अध्याय में, शांते अग्नि म्रियते युक्तम चिरम जीवति अनामयः। अगर अग्नि शांत हो जाएगा तो आदमी का अस्तित्व ही नहीं रहेगा। शांते अग्नि म्रियते, व्हेन देर इज डिफॉर्मिटी इन दिस अग्नि देर इज नो लाइफ। शांत अग्नि म्रियते युक्तम चिरम जीवति अनामयः, व्हेन अग्नि इज प्रॉपर द पर्सन लिव्स वेरी लॉन्ग लाइफ विथआउट एनी डिसऑर्डर्स। अनामयः, विथआउट एनी डिसऑर्डर्स। रोगी स्याद विकृते, अगर विकृत हो गया अग्नि तो रोगी हो जाएगा। तो इन सब का मूल अग्नि ही है। तो अब हम देखें तो कहाँ पर भी अग्नि और पित्त का एकत्व का स्वीकार नहीं किया गया है, ना चरक में, सुश्रुत में, वाग्भट में, कहीं पर भी अग्नि और पित्त दोनों का एकत्व को स्वीकार नहीं किया है। अग्नि पित्त के आश्रित हो सकता है लेकिन दोनों एक नहीं है। ये मात्र पाचक पित्त का ही कथन नहीं है, पाचक पित्त के साथ साथ हम देखते हैं प्राणवायु, समान वायु और अपान वायु भी अपने अपने काम करते हैं जो जठराग्नि को मेंटेन करने के लिए। तो ये हुआ काय का शब्द का एक अर्थ जो अग्नि है। तो हम डिस्कस कर रहे थे काय चिकित्सा का एक शब्द जो काय है। उसके बाद काय के बहुत सारे साइनोनिम्स दिए गए हैं, जैसे कि कलेवर, गात्र, वपु, संहनन, विग्रह, मूर्ति, तनु, तनु एक्सेट्रा। देर आर सो मेनी साइनोनिम्स, आई विल नॉट गो इन डिटेल विद दैट एज यू ऑल नो दैट। अब हम जाएंगे चिकित्सा। तो एक शब्द हुआ काय, दूसरा शब्द हुआ चिकित्सा। तो ये चिकित्सा का मतलब क्या है, चिकित्सा शब्द कित धातु से उत्पन्न हुआ है। कित का मतलब क्या, संस्कृत में ये धातु है जिसका मतलब है रोगापन, यानी रोगों का जो अपनयन करे, अपनयन मीन्स जो रोगों का निवारण करे, उस शब्द का इस धातु का अर्थ है, जो रोग शमन करता हो, ऐसा भी हम मीनिंग ले सकते हैं। चरक चिकित्सा स्थान फर्स्ट चैप्टर में चिकित्सा के बहुत सारे साइनोनिम्स दिए गए हैं, चिकित्सितम, व्याधिहरम, पथ्यम, साधनम, औषधम, प्रायश्चितम, प्रशमनम च, प्रकृति स्थापनम हितम। अगर हम देखें ये साइनोनिम्स का, व्याधिहरम जो व्याधि का निवारण करता हो, पथ्य जो पथयो अनपेतम दैट इज विच इज़ गुड फॉर द पथ, पथ हियर मेंशन टू द स्रोतसस, पथयो अनपेतम विच इज़ होलसम टू द स्रोतसस, साधना जो रोग से मुक्ति देने के साधन हो उसे हम चिकित्सा कहते हैं। औषधम, औषध का अर्थ तो सब जानते हैं। प्रायश्चितम, प्रायश्चित जहाँ करते हैं पापकृत में प्रायश्चित करते हैं, तो पापकृत्य क्या है, यहाँ पर निदान सेवन भी एक तरह का प्रायश्चित ही मतलब अपराध ही है, उस निदान का सेवन का त्याग करना भी प्रायश्चित हो सकता है, तो वो भी चिकित्सा का पर्याय है। प्रशमनम, प्रशमनम बोले तो जो रोगों का तो विकृत दोषों का शमन करना, वैकृत दोषों का शमन करना प्रशमन है। प्रकृति स्थापनम,
प्रकृतिस्थ धातु अगर दोष और धातु नहीं है शरीर में तो रोगों की उत्पत्ति होती है, जब दोषों का प्रकृतिस्थ होंगे तब रोग नहीं होगा, तो वो भी चिकित्सा का पर्याय है। हितम, जो सभी दोषों का धातुओं के लिए और शरीर के लिए हितकारक है, वो भी चिकित्सा है। बहुत सारे डेफिनेशंस भी आते हैं चरक सूत्रस्थान में, हम देखते हैं चतुर्नाम भिषगादीनाम शस्तानाम धातु वैकृते प्रकृतिस धातु साम्यर्थम चिकित्सा इत्यभिधीयते। तो चिकित्सा का मतलब क्या है? चतुर्नाम भिषगादीनाम, भिषक द्रव्य उपस्थाता और रोगी, इन चारों से युक्त मतलब चतुर्विध ये चिकित्सा के चार आयामों से युक्त धातु विकृत कंडीशन में जो धातु साम्य करने के लिए जो प्रवृत्ति हम करते हैं उसको चिकित्सा कहा जाता है। और एक प्रसिद्ध श्लोका है चिकित्सा प्रवृत्ति अध्याय चरक में सूत्रस्थान 16वें अध्याय का 34th श्लोका है, वहाँ पे लिखते हैं या भी क्रिया भी जायन्ते शरीरे धातुव समा सा चिकित्सा विकाराणाम कर्म तद्विशेषम स्मृतम। जिस क्रिया से या भी क्रिया भी जायन्ते शरीरे धातुव समा, जिस क्रिया से शरीर के धातुओं को सम अवस्था में लाया जाता है, मतलब जिस कर्म से जो भी हम प्रवृत्ति कर रहे हैं उससे दोषों को और धातुओं को विकृत से प्राकृतिस्थ करने के लिए जो प्रयास किया जाता है उसको भी चिकित्सा कहते हैं, वो भिषक का ही एक कर्म है। और हम अगर देखें तो चरक संहिता का जो मूल आशय है, तो ग्रंथ का प्रयोजन जो आचार्य चरक जी कहते हैं, तो धातु साम्य क्रियाचोक्ता, धातु साम्य क्रियाचोक्ता तंत्रस्य अस्य प्रयोजनम्, इस तंत्र का प्रयोजन क्या है? धातु साम्य करना, जो विकृत धातु है उनको प्राकृत करना ही इस तंत्र का मतलब इस चरक संहिता का एक प्रयोजन है, ऐसे चरक आचार्य चरक सूत्रस्थान के पहले अध्याय में ही कहते हैं। तो ये हुआ काय और चिकित्सा, दोनों का अर्थ अलग अलग से हमने देख लिया। तो अब पूरा काय चिकित्सा शब्द का अर्थ या उसका डेफिनेशन अगर हम देखते हैं तो हम सुश्रुत सूत्रस्थान पहले अध्याय में जाना पड़ेगा, तो वहाँ पर काय चिकित्सा का एग्जैक्ट डेफिनेशन है जो सभी फाइनल ईयर के विद्यार्थी जो काय चिकित्सा पढ़ रहे हैं वो सब बाहट कर ही रहे कर चुके होंगे। काय चिकित्सा नाम सर्वांग संश्रिता नाम व्याधी नाम ज्वर रक्तपित्त शोष उन्माद अपस्मार कुष्ठमेह अतिसारादीनाम उपशमनार्थम, विच इज एक्सप्लेन इन सुश्रुत सूत्रस्थान फर्स्ट चैप्टर। काय चिकित्सा नाम, काय चिकित्सा मतलब क्या है? सर्वांग संश्रिता नाम व्याधि नाम, सभी अंगों में शरीर के सारे अंगों में जो स्थित व्याधि है उनका चिकित्सा, जैसे कि कुछ एग्जांपल दिए हैं ज्वर रक्तपित्त शोष उन्माद अपस्मार कुष्ठ मेह अतिसार आदि व्याधियों का, जहाँ पर शास्त्र के जिस विभाग में इन सब का डिस्कशन किया है उसको काय चिकित्सा कहते हैं। तो इस तरह से काय चिकित्सा के अंतर्गत अंतरग्नि की चिकित्सा भी आती है, मनोचिकित्सा भी आता है, आध्यात्मिक चिकित्सा भी आता है, और इन सब का समावेश काय चिकित्सा में किया जाता है। तथापि सबसे महत्वपूर्ण जो है वो अंतरग्नि की ही चिकित्सा ही है, जो अग्नि चिकित्सा है वही सभी के सभी से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो इसके लिए हम चरक के चिकित्सा स्थान का 13th चैप्टर जो उदर चिकित्सा है उसमें अगर हम जाएंगे तो वहाँ पर जिस ये अग्नि चिकित्सा के बारे में बहुत विस्तार से बोले हैं। वहाँ पर आचार्य चरक कहते हैं अग्नि दोषान मनुष्याणाम रोग संघा पृथकविदा मलवृद्ध्या प्रवर्तन्ते विशेषेण उदराणि तु, दैट इज अग्निदोषान मनुष्याणाम रोग संघा पृथकविदा, ये अग्निदोष से ही रोगों का संघ मतलब रोगों का एक बंच, बहुत सारे रोग एक साथ आ सकते हैं अगर अग्नि दोष है शरीर में, तो बहुत सारे रोग आक्रमित कर सकते हैं, क्योंकि अग्नि जो है वो शरीर का एक राजा जैसा होता है, अगर राजा ठीक नहीं है तो उस साम्राज्य पर कोई भी आक्रमण कर सकता है। तो अग्नि का इम्पोर्टेंस काय चिकित्सा में सबसे ज़्यादा बोला गया है। तो मलवृद्धि भी ये यहाँ पर मल बोले तो विकृत दोष भी मल रूप होते हैं वो भी हम ले सकते हैं मीनिंग। तो इस तरह अग्नि का बारे में बहुत डिटेल से हम
हम देखते हैं। तो ये डेफिनेशन में, काय चिकित्सा के डेफिनेशन में हमने देखा धातु साम्य अर्थ चतुर्णाम विषयादीनाम शस्त्रानाम धातु वैकृत प्रकृति प्रवृत्ति ही धातु साम्यर्थम क्रिया चिकित्सा इत्यादि, वहाँ पर भी धातु साम्य का वर्ड दिया गया है। दूसरा श्लोक हमने चरक चिकित्सा प्रवृत्ति में देखा, उसमें भी या भी क्रिया भी जायन्ति शरीर धातुवा समा सा चिकित्सा विकाराणाम कर्म तद विशेषम श्रुतम, वहाँ पर भी शरीर धातुवा समा ये शब्द आया है। और चरक संहिता का जो आशय है वहाँ पर भी धातु साम्य क्रिया चोक्ता आया है। तो ये धातु साम्य क्या है तो इसके बारे में हम देखेंगे। तो धातु साम्य जो है प्राकृत अवस्था ऑफ धातु, धातु का मतलब यहाँ पर दोष भी है, सिर्फ धातु नहीं है, यहाँ पर धातु मतलब उसका अनुक्त मीनिंग है कि दोष भी है और मल भी है। तो धातु साम्य चिकित्सा तो मतलब दोष साम्य चिकित्सा भी है, धातु साम्य चिकित्सा भी है और मलों का साम्य भी करना है। तो यहाँ पर काय चिकित्सा का बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया। तो इस तरह काय चिकित्सा के अंतर्गत बहुत सारे चिकित्साओं का मिलन होता है, अंतराग्नि की चिकित्सा, मनोचिकित्सा एंड आल्सो आध्यात्मिक चिकित्सा, ये सारे का अंतर्गत हम ले सकते हैं काय चिकित्सा के अंतर्गत। तो ये इट्स एन जस्ट ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट काय चिकित्सा। इन फर्दर क्लासेस वील गो विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन ऑफ सम डिसीजेस एंड इफ पॉसिबल वील आल्सो डील विथ सम बेसिक कॉन्सेप्ट लाइक क्रियाकाल आम अग्नि और जस्ट विल गो टू डायरेक्टली विथ द डिसीजेस। सो हियर आई थैंक एवरी वन फॉर यूर पेशेंस लिसनिंग एंड थैंक यू एवरी वन।